अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अकमल मस्ताल अवान है और मैं इंस्टॉलमेंट का काम करता हूँ। आज इसी हवाले से आपको बताऊँगा कि एक वाशिंग मशीन ख़रीदते वक्त किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। बेशक वो किस्तों पे लें या नकद लें, लेकिन ये इन चंद बातों का ख्याल ज़रूर रखें। एक तो इसकी मोटर जो है वो कॉपर की होनी चाहिए, प्योर कॉपर की। आजकल चाइना कॉपर, सिल्वर ये आ रहा है। अब जब मशीन ख़रीदते हैं तो उसको उल्टा करके नीचे से उसको देख लें कि वो गोल्डन रंग की है। बल्कि अगर आपके पास कोई पेचकस हो या कोई चाबी वगैरह हो तो उसके साथ तार को छील के देख लें, उससे पता चल जाता है। अगर चाइना कॉपर होगा तो वो ऊपर से उसका कलर उतर जाएगा, नीचे से सिल्वर कलर निकल आएगा। और दूसरा, इसका जो अंदर इसके टप लगा होता है, जो लोहे वाली मशीन होती है उसके अंदर एक टप लगा होता है, वो जोड़ वाला भी होता है, बगैर जोड़ वाला भी होता है। जो बगैर जोड़ के होता है वो ज़्यादा कारआमद होता है और उसकी कीमत भी ज़्यादा होती है, और जो जोड़ वाला होता है उसकी कीमत कम होती है और वो कुछ ही साल निकालता है। तो अगर आपको कोई बोलता है कि ये स्टील की वाशिंग मशीन है, तो उसका तरीक़ेकार है कि आप उसको मैग्नेट लगा के चेक करें। अगर तो मैग्नेट उसके साथ चिपक गया तो वो स्टील की नहीं है, और ये स्टील की होती भी नहीं है। और अगर मैग्नेट ना चिपका तो वो स्टील की होगी, लेकिन स्टील की नहीं होती हैं, वो निकल किया होता है। तो इस तरह धोखा ना खाएं। और दूसरा, इसके अंदर टाइमर वगैरह लगे होते हैं, वो तो आप खोल के नहीं देख सकते, लेकिन वैसे डिमांड करें कि अच्छे टाइमर होने चाहिए। और जो टप है वो बगैर जोड़ वाला लें, और हो सके तो मैग्नेट टप को लगा के देखें कि टप स्टील के होते हैं तो उनमें भी मिक्सिंग होती है, आधा स्टील और आधा लोहा मिक्स किया होता है। लेकिन जो प्योर स्टील वाला टप हो वो लें, मोटर कॉपर की लें। और जब वाशिंग मशीन ख़रीदें तो दुकानदार से ये लिखवा लें कि इसकी वारंटी कितनी है, मोटर के बदले में मोटर चेंज करके देंगे या मोटर को रिपेयर करके देंगे। ये बातें सारी पहले तय तय कर लें। और जितनी वो वारंटी बोले, इसकी तकरीबन 2 साल वारंटी होती है, तो 2 साल में अगर मोटर जल जाए तो मोटर के बदले में मोटर मिलती है। तो आप ये दुकानदार से ज़रूर लिखवा लें। जी, थैंक यू।